ना जिम, मैं बता रही हूँ, तू परेशान मत होइए। कितनी सी रकम चाहिए? 99,990 रुपए। बस 99,990 रुपए। अबे यूं ले आऊंगा बीवी जी से। 1,00,000 रुपए गुस्सा देख कर देना है मेरे वो। गुस्सा इतना खतरनाक है। अब देख कैसे गुस्सा दिखाता हूँ, अभी लाता हूँ। बीवी जी थोड़े पैसे चाहिए। ले बेटे 10 का नोट तू भी ले। बीबी जी 10 रुपए का मैं क्या करूंगा, इनको मैं फेंक के मारता हूँ। मुझे चाहिए 1,00,000 रुपए। 1,00,000 रुपए? हाँ बीबी जी 1,00,000 रुपए चाहिए मुझे। पता है तुम्हें कौन सी डिग्री कर रही हूं मैं? MBBS। बच्चे पैदा करके फेंक दिए तुमने तो। तुम्हें ना फीस देनी है ना कुछ, ना पता है बच्चा क्या कर रहा है। मुझे 1,00,000 रुपए चाहिए। MBBS तक की तुम लोगों को ये नहीं पता फुल फॉर्म क्या है उसकी। MBBS की फुल फॉर्म पता है क्या होती है? मास्टर इन ब्लास्टर। पता है फुल फॉर्म क्या होती है MBBS की? कल को बताऊंगा मैं फुल फॉर्म तो तुम्हें, लेकिन मुझे 1,00,000 रुपए चाहिए। पैसे दो मुझे। Yo, blaze up the walk, light it up to the beat. Come on. जिस्मों का है ये जलवा, किस्मों का है ये जलवा, शोहरत भी दे ये जलवा, मकसद भी दे ये जलवा। मैं उल्टी दिशा में तैरूंगा भाई, उल्टी। आज भाई उल्टी दिशा में तैरेगा। चीरेगा नदी को, चीर। अरे भोसड़ी पत्थर लग रहे हैं। एक तो पत्थर ही तो लगा है। फिर भी चीर तो हो जाएगा आज भाई। मानेगा नहीं, चाहे चट्टान क्यों ना आ जाए नदी में। अरे ये जैन से भी है, देखिए ये अंग्रेज आ गया कोई। British and British, you know. अंग्रेज के नाम पे बताओ। That's a गरीबों का अंग्रेज। ये गरीबों का अंग्रेज। अंग्रेज के नाम पे दब्बा। अरे यार वाकई में अंग्रेज लग रहे हैं यार। जैन तू तो बिल्कुल वाकई में जैन। Sam, just look like Brad Coley. मुझे लग रही है हिंदुस्तान वालों को कंफ्यूजिंग हो जाएगी कि भाई हमने बुलाया तो हिंदुस्तान का ही बंदा था, इंग्लैंड का बंदा कहाँ से आ गया? Looks like अंग्रेज। क्या? Thank you so much, bro. अंग्रेज भी कम लगा भाई खाना में। हेलो गाइस बहुत जल्दी एक वीडियो आने वाली है साइंस फिक्शन पर। तो मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ, आप समझ जाओगे कि वीडियो किस पर है। सब्जी वाला, सब्जी वाला, सब्जी वाला। अरे मैडम जी ताजी सब्जी है, ताजी लोगी है, लोगी क्या? सब्जी वाला। सबले तू जैसी औलाद, तू जैसी औलाद, तू जैसी औलाद, तू जैसी औलाद। मारा भी तो नहीं। अगर मुझे कुछ हो जाए ना बीबी जी बाहर निकल के, तो जिंदगी भर मानूंगा कि कांच टूटना अब सुन रहा है। गेट आउट फ्रॉम द हाउस। रख के रहिए। चलो रेडी? एक्शन। ना गार्ड नहीं करनी। अबे वहां से तुम पास को आओ, उसमें ये नहीं पता चलेगा तुम कहाँ पे। सांस मारो, मैंने तुझसे बोला था। साले बुलेट हो गई, शीशा फूट गया। मैं मरूंगा अब, मैं मरूंगा, मैं मरूंगा। नाटक बना रहे हो इससे। ए भाई साहब ये ले कितने किलोमीटर रह गया यहाँ से? एक और ले ले। चलो रुक जा। एक्शन एक्शन एक्शन। अरे भाई साहब ये ले दोबारा ले। ये लैंड है। एक्शन एक्शन। डाले बोलो बोल भाई कुछ। भाई साहब ए यार साले डिस्टर्ब नहीं इधर हो यार। हो तो ये मुँह चला में ना, इसमें मुंह लगेगा ना इनका। अबे ये कौन है बे? ये कार से मारता हुआ जा रही है सबको। आवाज दूं क्या? वह कौन है बे गाड़ी में? स्वागत नहीं करोगे आप हमारा? अबे ये तो सलमान भाईजान है। अस्सलाम वालेकुम बिग फैन। अबे सलमान भाई सेल्फी देना आ रहा अपने को। ज्यादा तेज ना आ रहे हैं ये कुछ? हाँ तो बहुत तेज रहे हैं। अबे मान ना रहे हैं, भाग फुटपाथ पे। फुटपाथ पे मत भागे, रोड पे हुआ फुटपाथ पे तुम्हारा है। करो मेरे आको। चुप साले फर्जी सस्ते जिन। अबे तूने करा क्या है साले? सुबह से मिला, अक्षय कुमार मांगा, पता ना कौन सा कुमार डाले पड़ा। अबे तूने लंबाई मांगी, लंबाई ना दी गई, सेंट्रो दे दिया। फर्जी गरीबों के जिम साले नलायक।
अबे अगर 2300 का 10 साल गांड मार ले हमारी। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. कोड 12 रुपए किलो अंगूर, अंगूर निकले कड़वे। तुम्हारे सामने खड़े 4 भड़वे। राकेश भाई, मैंने पुरानी फिल्मों में देखा जिनसे कुछ मांगो ना सब देता, दौलत शोहरत सोने की असरफी वसरफी सब। तो मेरी भी ना तुमसे कुछ बीस है। हुकुम करो अलादीन। तो राकेश भाई, मुझे एक आईफोन X, 2-4 बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, एक बंगला, 2-3 कैटरीना कैफ, 4-5 दर्जन मियाँ खलीफा ऊपर से, और एक सोने का ट्रक बहुत बड़ा सा। भोसड़ी के औकात में रह ले, खाल में रह ले। सुबह से देख रही हूँ औकात से बाहर जा रही है। सोना चाहिए ट्रक भर के। ये भी देख रही है कपड़े की बनवा के पहनी हूँ मैं भी। जिंदी मियाँ खलीफा मांग रही है। साले तेरे बाप ने भी वीडियो देखी है मियाँ खलीफा की, बड़ी शानदार होती है। अबे साले तेरे बाप ने भी देखी है बड़ी बड़ी गाड़ियाँ। बस राकेश बस। अबे देखिए जरा कुछ फर्क आया क्या? कहाँ? नहीं। अभी तो 2 साल ही हुए, अभी कैसे फर्क आ जाएगा? मैं बात करके आऊँ। राडे चलेंगी राडे। सर कैसा जिम करवा रहे हो इससे तुम? ये 2 साल हो गए कुछ नहीं चढ़ा इस पे। वैसे तो जिम में आती सारी मशीनें हिला देता और घर जाती जो हिला देता। समझ रहे हो? समझ रहे हो?